हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड नमस्कार टू ऑल ऑफ यू। दोस्तों, अमित स्टॉक शो के एस्पायर टू इंस्पायर के सेकंड एपिसोड में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, हमने एक नई जर्नी स्टार्ट की है। एवरी संडे हम एक नए इंटरेस्टिंग इंसान से मिलेंगे जिनके अपने कुछ एस्पिरेशंस होंगे और उन एस्पिरेशंस को पूरा करते हुए आज लोगों को इंस्पायर कर रहे हैं। इस जर्नी में आज के हमारे गेस्ट हैं, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मैं आपको बताना चाहूंगा। फ्रेंड्स, आज के डेट में जो टफेस्ट जॉब जिसको माना गया है वो सेल्स है, राइट? ये इंसान सेल्स के मास्टर हैं। इन्होंने जिस किसी भी कंपनी के साथ काम किया, इन्होंने अपने लिए और अपने कंपनी के लिए सेल्स में नए बुलंदियों को छुआ है। और एक टाइम आने के बाद इन्होंने डिसीजन लिया इस क्वालिटी को अपने आप तक न रख के लोगों तक जाना चाहिए, और इस जर्नी में इन्होंने अपनी कंपनी का एस्टेब्लिशमेंट किया। फ्रेंड्स, ही इज नन अदर देन माई वेरी गुड फ्रेंड मिस्टर हर्ष शिल्पा। He is the CEO of ICTD. He is an aspiring author, and yes, he is coming with a new project at his hometown. So, dosto, late nahi karte hain aur hum apne guest ke saath interact karte hain. So, Harsh, welcome to our talk show. Thank you, Amit. Thank you for the awesome introduction. And everybody, good morning. It's an awesome Sunday today. I hope you guys enjoy this. I hope you will learn a lot of things out of this talk show today. And Amit is doing a great job. Thank you. Tired of new things, Amit. So all the best. Good luck. And thank you, buddy. So, Harsh, मैं personally आपको जानता हूँ पिछले कुछ time से. आपकी story जो है काफी inspiring है, right? आप खुद एक हम्बल फैमिली को बिलोंग करते हुए, आई डोंट नो, आई मीन किस एज में आपके अपने कुछ एस्पिरेशंस आए होंगे, आपने कुछ सोचा होगा, एंड वन ऑफ द टफेस्ट जॉब में आपने अपना एंट्री लिया और उस आप एक नए नए सक्सेस को टच किया, राइट? सो आपकी जो जर्नी है, आपका बचपन कैसे रहा था और कौन सा वो टाइम था जहां पे एक टर्निंग पॉइंट लाइफ में आता है ना सबका, वो कौन सा था और कैसे पिछले 18 साल की जो आपकी जर्नी है हम सुनना चाहेंगे आपसे। यस सर, डेफिनेटली। ओके, यस, वेरी ट्रू अमित। यू एज यू सेड, आई कम फ्रॉम एन वेरी हम्बल बैकग्राउंड। आई कम फ्रॉम एन आई एम अ बॉर्न एंड ब्रॉट अप ऑफ मुंबई दादर, एंड माय फाइनेंशियल सिचुएशन, माय फैमिली फाइनेंशियल सिचुएशन वाज गुड टिल माय फादर वाज देयर। My father passed away when I was into 7th standard, and from there the financial situation of the family came down. My first job 8th standard selling a newspaper, my second job 9th standard and 10th standard delivering milk bag as well as selling a newspaper at the same time, where I used to earn about 600 rupees in 1998. That was my 10th standard. My mom used to cook in somebody else's house, and that's how I bought up. 8th standard I decided, since the scenario of the family was not that great, so 8th standard I decided I would be getting into top management. Okay, now how did I decided that? Where there was a serial, TV serial used to come across, it's called Saas Bhi Kabhi Bahu Thi, and there was a character in the TV serial, Gautam Irani, and that Gautam Irani character used to have a qualification, MBA, with good jacket, business suit, tie, beautiful cabin, nice office, and I was like, this job is nice, but you get an opportunity to wear a business suit, tie, beautiful cabin, nice personal assistant. Yeah, I said this job is nice. So 8th standard, I decided I should be in the top management, and that's how I started working towards it. My junior college was completely was into night college. My commerce graduation was into night college. Day I used to work. I used to make sure my college fees, my college other expenditure has been taken care of by me itself. The moment I finished my graduation, I got into the sales accidentally. I was not knowing to get into the top management, you need to know sales. You have to know sales. So my cousin of mine who was looking out for a job, all right, he come across one advertisement. There was a management trainee job, and I got into it. I understand how does sales work.
So initially, it was really difficult because I come from a shy background, humble background, where I never used to talk to people, never used to talk to friends. जस्ट इंटरप्ट करना चाहूंगा क्योंकि हमारी ऑडियंस हिंदी बैकग्राउंड से भी है सो इट वुड बी बेटर इफ यू कीप इट इन इंग्लिश और मे बी हिंदी वुड बी ग्रेट आई विल कीप इट इन कंप्लीटली हिंदी नॉट अ प्रॉब्लम या प्लीज कैरी ऑन यस सो आई आफ्टर माय ग्रेजुएशन मैंने सेल्स में मैंने कंप्लीट आई स्टार्टेड लुकिंग आउट फॉर अ जॉब सेल्स में मुझे जॉब मिला फर्स्ट डे ऑन द फील्ड मेरे ट्रेनर्स के साथ फर्स्ट डे ऑन द फील्ड And I understood ki sales kaise ho raha hai, door to door, office to office. It was more of office to office tha. To pehle maine socha, something is better than zero. Kuch hai nahi karne ke liye, chalo ye karke dekh lete hain, theek hai? Graduation ke baad, main post graduation kar raha tha, same time main job bhi kar raha tha. And 18th day, it took me 18 day to drop my first sale. सबसे पहला सेल मैंने ज्वाइन करने पर कंपनी ज्वाइन करने के बाद 18 दिन के बाद किया दोस्तों हर्ष मैं आपको रोक रहा हूँ यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं आप सुन रहे हैं हर्ष को लाइव राइट सो उनकी जर्नी कितने जबरदस्त रही है जहां पे शुरुआती दिनों में ही स्कूल डेज में ही उनको चैलेंजेस आ गए थे घर पे जिसके वजह से उसको जॉब स्टार्ट करना पड़ा था बट देन उन्होंने अपने आप को रोका नहीं अपने आप को रीजंस नहीं दिया कि ये रीजंस आ गए हैं तो मुझे रुक जाना चाहिए मेरे साथ तो इतना गलत हो गया और समथिंग लाइक दैट ही कंटिन्यूड हिज जर्नी एंड दैट्स हाउ वो अपने स्कूल को कंप्लीट किया स्कूलिंग कंप्लीट किया कॉलेज कंप्लीट किया एंड व्हाइल इन द डेज ऑफ कॉलेज ओनली उन्होंने अपनी पहली जॉब ज्वाइन किया दैट ऑफ कोर्स इट वाज एक्सीडेंटली बट देन इन्होंने चैलेंज को एक्सेप्ट किया और जैसा कि हम सब जानते हैं सेल्स इज अ चैलेंजिंग थिंग इट इज वन ऑफ द टफेस्ट थिंग हर्ष के साथ भी ऐसा ही हुआ 18 दिन लगे उनको पहले सेल्स क्लोज होने में बट इस दौरान इन्होंने हार नहीं माना यस सर कंटिन्यू सो 18 दिन मैं इसीलिए लगा रहा क्योंकि मैं शाय बैकग्राउंड से था मुझे बात करने नहीं आता था आई वॉज वेरी इंट्रोवर्ट लेकिन ये 18 दिन वॉज वेरी बेनिफिटेड टू मी क्योंकि मैं लोगों से बात करना मैंने स्टार्ट किया था मेरा फ्लो आ रहा था ठीक है जॉब जो था वो कमीशन बेस पे था लेट मी टेल यू सैलरी बेस सो यू आर नॉट इन सैलरी इवन नो आई वाज नॉट इन सैलरी बेस सो इसके बावजूद आप 18 दिनों तक लगे रहे कंटिन्यू क्या बात है मैंने सोचा अगर केएफसी के ओनर जो है अगर केएफसी के ओनर ऑलराइट जो अपने अंकल का एक केएफसी अंकल का वो फोटो देखा होगा ठीक है जनरल अंकल कर्नल ऑलराइट So, उन्होंने अपना फर्स्ट कस्टमर 1018th was his first customer. That was the biggest motivation for me. तो मैंने बोला 18 दिन है 17 दिन कंप्लीट हो गया एंड 18th डे आई टुक अ डिसीजन कि आज मुझे करना है एंड आई डिड आई ड्रॉप माई फर्स्ट सेल ऑन 18th डे उतना ही नहीं था उसके बाद बहुत सारे चैलेंजेस आए कभी सेल हो रहा है कभी सेल नहीं हो रहा है बहुत सारा इनकन्सिस्टेंसी था ऑलराइट सो इट टुक मी बिट मोर टाइम टू गेट कंसिस्टेंसी इन टू सेल्स ऑलराइट जैसे ही कंसिस्टेंसी हुआ आई स्टार्टेड बिल्डिंग माय टीम जैसे मैंने सीखा मैंने बहुत इजी करके दिया मेरे टीम को एंड आई बिल्ड फास्ट टीम इन द ऑर्गेनाइजेशन राइट आई बिल्ड अप्रोक्सिमेटली 90 पीपल इन माय फर्स्ट वन ईयर आई बिल्ड अनदर 260 पीपल इन सिक्स सिटीज ऑफ इंडिया इन नेक्स्ट 3 इयर्स एंड दैट वाज द फास्टेस्ट एवर समबडी हैज डन इन द ऑर्गेनाइजेशन सो आई बाईपास लॉट्स ऑफ सीनियर ओनर विद द एक्सपीरियंस ऑफ 7 इयर्स 10 इयर्स दोज गाइस आई बाईपास And I realized a reason I bypassed those guys because I was very good at training. I was very good at motivating people, educating people, rather I said. Education karne mein, training karne mein, main bahut achha hoon. Isliye maine bahut senior logon ko bypass kiya. तो हर्ष यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा आपसे जैसा कि आपने बताया शुरुआती दिनों में पहली पहला सफलता आपको 18 दिनों के बाद लगी देन उसके बाद भी वो इजी नहीं था इनकंसिस्टेंट था एंड अप्स एंड डाउन्स हो रहे थे सो उस टाइम आपका स्टेट ऑफ माइंड क्या रहा था क्या उस टाइम भी आप अपने काम को एंजॉय कर रहे थे या फिर कभी फ्रस्ट्रेट भी हो रहे थे व्हाट वाज द अपसेट बहुत बार हुआ फ्रस्ट्रेशन बहुत बार था क्योंकि सेल्स नहीं हो रहा था मॉर्निंग 5 o'clock हम लोग डोर नॉक करते थे ऑफिस के ऑफिस टू ऑफिस इट वाज ठीक है तो ऑफिस टू ऑफिस जाना है एंड ये कोल्ड कॉलिंग था कोई कॉलिंग नहीं कोई डेटाबेस नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं एक एरिया में उतर जाओ लोअर पर दादर में कहीं पे अंधेरी में उतर जाओ एक बिल्डिंग पकड़ो वो बिल्डिंग के ऑफिस में घुसो ठीक है विदाउट अपॉइंटमेंट्स वो एक चैलेंज था
तो रिसेप्शन पे यू नो वॉचमैन या रिसेप्शनिस्ट एंड दे आर लाइक बॉस इज बिजी, तो उनको क्रैक करना एंड बॉस के टेबल तक पहुंचना, दैट वाज अ अमेजिंग चैलेंज. आई एंड आई स्टार्टेड एंजॉयिंग दैट बिकॉज़ बहुत सारी इंप्रूवमेंट में मुझ में देखने लगा. सिंपल है, हम लोग जिम में जाते हैं, जिम में बहुत सारे मिरर होते हैं आजू बाजू में. मिरर क्यों होते हैं? क्योंकि हम लोग अपनी बॉडी जो बन रही है उसको देख पाए, ठीक है, हम लोग मसल्स जो बढ़ रहे हैं उनको देख पाए. तो अगर आप देख रहे हो कि आपके मसल्स बढ़ रहे हैं, राइट, यू आर डूइंग डंबल्स और आप देख रहे हो कि आपके मसल्स बढ़ रहे हैं, विल यू स्टॉप? आप स्टॉप करेंगे जिम करना या और ज्यादा करेंगे? और ज्यादा करेंगे एवरीबॉडी, राइट? सब लोग yes. और ज्यादा करेंगे. यही मेरा मेंटालिटी था. तो अगर मैं मेरे खुद में रिजल्ट देखने लगा हूँ, ठीक है, मैं बहुत अच्छा करने लगा हूँ, तो मैं स्टॉप क्यों करूँ? Alright. Right. So I started continue. I continue with that thing. मुझे बहुत भी अभी भी पता है कि बहुत बार. So it was like आप अपने first day में जो थे, 30th day में definitely there was a change. Lot of change. Change आपने जो देखा अपने आप में, वो आपको motivate किया and you started enjoying that thing, right? So यहाँ पे हम अपने व्यूअर्स को, जो लोग भी शायद अभी सेल्स में जस्ट अपनी जर्नी स्टार्ट ही किए हैं और शुरुआती फेलियर्स से कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि ये अच्छा काम नहीं है और समथिंग लाइक दैट, यहाँ आप हर्ष की जर्नी को देख पा रहे हैं. दोस्तों, इन्होंने अपने काम को पहली बात तो एंजॉय किया. अगर आप सेल्स में हैं तो अपने काम को पहले एंजॉय करना चालू कीजिए. नंबर टू, जैसा कि हर्ष ने बताया, 3 साल के जर्नी में, आने वाले टाइम में अपने ही ग्रोथ को से इंस्पायर होके उन्होंने और अपना मोटिवेशन लेवल को बढ़ाया, अपना एफर्ट्स को बढ़ाया, देन फाइनली जो लोग 10 साल 15 साल से थे उनको भी वो बीट कर पाया. सेल्स में ये पोटेंशियल है. यस सर, प्लीज कंटिन्यू. सो आई स्टिल रिमेम्बर, सो चैलेंजेस बहुत सारे आने हैं. एक ही चीज है, सेल्स ये ऐसी चीज है जहाँ पे आपको, आप किसी भी फील्ड में करियर बहुत अच्छा कर सकते हैं, किसी भी फील्ड में, बिकॉज टुडे एवरीबॉडी एंड एनीबॉडी इज सेलिंग सम और अदर थिंग, कुछ ना कुछ. यस यस यस, मुझे मेरा पहला दिन अभी भी याद है कि क्या सेल्स करना, राइट, क्या ऑफिस टू ऑफिस जाना, यू नो, लोग नॉट इंटरेस्टेड बोलते हैं मुंह पे, फेस टू फेस. आई वॉज इन फेस टू फेस मार्केटिंग, तो लोग बोलते थे गेट आउट, गेट लॉस्ट, नॉट इंटरेस्टेड, ठीक है. तो ये सारे रिजेक्शंस को ओवरकम करना, मैं तो बोलता हूँ ओवरकम करना ही नहीं है. पहली बात तो ये रिजेक्शन लेना ही क्यों है, राइट? ये रिजेक्शंस लेने ही नहीं है तो ओवरकम करने का प्रॉब्लम ही नहीं है. तो ये रिजेक्शंस मैंने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किए. आई वाज लाइक ओके, नॉट इंटरेस्टेड, थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे एंड नेक्स्ट डोर, ठीक है. तो यहाँ पे मैं एक थियोरी फॉलो करता था, अमित. द थियोरी वॉज डिगिंग अ गोल्ड इन कोल्ड माइन. Digging gold in coal mine. Okay. कोयले का खान होता है. कोयले के खान पे gold को निकालना. Digging a diamond, in fact. Diamond कहाँ मिलता है? Coal mine में मिलता है. All right. New America में एक country है जहाँ पे ये काम होता है, digging a diamonds. लोग जब भी अंदर जाते हैं coal mine में, right, to find out a diamond. Perfect, you know, नहा धो के अंदर चले जाते हैं, अपना uniform रहते हैं. जब भी वो लोग बाहर आते हैं तभी वो साफ सुथरे रहते हैं? Definitely not. या जब भी वो डिगिंग, यू नो, जब भी वो काम कर रहे हैं, डायमंड ढूंढने का काम कर रहे हैं, यू नो, पत्थर तोड़ रहे हैं, क्या उनका रिएक्शन क्या होगा? बहुत सारा डर्ट, बहुत सारा कोयला उनके कपड़ों पे लगता होगा, तो उनका रिएक्शन क्या होगा? उनका रिएक्शन होगा, अरे रे रे, शिट शिट शिट, यस यस, अरे रे, डर्ट आ गया, डर्ट आ गया. तो वेयर दे, क्या वो लोग फोकस कर रहे थे कि मेरा यूनिफॉर्म खराब हो रहा है, क्या मेरे हाथ गंदे हो रहे हैं? उनका फोकस था डायमंड पे, कि डायमंड ढूंढे, डायमंड ढूंढे, डायमंड ढूंढे. तो बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता वो लोग कितने गंदे हो गए. So true. Yes. ये थियरी है कि फोकस डायमंड पे रखना है. तो हम लोग, जब भी मैं सेल्स में था और बहुत सारे रिजेक्शन आते थे, तो मेरा जो फोकस था वो एक पॉजिटिव कस्टमर के ऊपर था कि जो मुझे बहुत सारा सेल्स दे. तो वो जो लोग ना बोल रहे, नॉट इंटरेस्टेड बोल रहे, उनको मैंने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया. तो उनको ओवरकम करने का, यू नो, टाइम ही नहीं आया. वेरी ट्रू. Right, nothing to do with that. So, sales की जब हम बात करते हैं, there are certain thumb rules, you can say, or certain set of success formula, और सबके अपने अपने होते हैं. आपका success formula क्या था? अपने अपने success formula होना सबके होंगे, definitely, but thumb rule एक ही है,
आपका सेल्स जो प्रोसेस है उसको स्मूथ करना है तो उसके लिए एक सिस्टम होना जरूरी है, एक सिस्टम होना जरूरी है। अपना जो बॉडी है, ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी में एक सिस्टम है, छोटा सा सिस्टम। हम लोग खाते हैं, वॉट एवर वी ईट, हम लोग जो भी खाते हैं, फूड बॉडी में चला जाता है। कुछ जो फूड है वो डाइजेस्ट होता है, राइट? कुछ जो फूड है डाइजेस्ट नहीं होता है, वो आउट ऑफ द बॉडी, ठीक है? ये सिस्टम में अगर गड़बड़ है तो नो मोशन या लूज मोशन। ग्रेट, या तो सिस्टम अगर क्लियर है, सिस्टम अगर क्लियर है तो आपका जो प्रोसेस है खाने पीने का जो प्रोसेस है एकदम परफेक्ट जाता है। वेरी ट्रू। सिमिलरली आपका अगर सेल्स का जो प्रोसेस है उसको स्मूथ करना है तो सिस्टम होना जरूरी है, राइट? सिस्टम स्टेप बाय स्टेप बाय स्टेप सिस्टम होना जरूरी है। वो सिस्टम अगर आप फॉलो करते हैं कि ओपन कैसे करना है कॉन्वर्सेशन, टेरिटरी कैसे चूज करनी है, एरिया कैसे चूज करना है, मेरा ऑडियंस कौन होगा, ठीक है, ओपन कैसे करना है कॉन्वर्सेशन, प्रोडक्ट प्रेजेंटेशन कैसे करना है, डील क्लोज कैसे करना है, ऑलराइट? इसका एक सिस्टम होना जरूरी है। आई कम अप विद द सिस्टम टुडे, आई एम रनिंग अ वीडियो कोर्स आल्सो ऑन सिस्टम टू सेल। एक सिस्टम है जो मैंने ऑलरेडी ऑनलाइन पे डाला है, बहुत सारे सेल्स लोग दे कैन कम, दे कैन, दे आर कमिंग, दे आर लर्निंग दैट सिस्टम एंड दे आर डूइंग वेल, ऑलराइट? सो दैट इज व्हाट यू आर सेइंग इज, अगर आपने एक सिस्टम डेवलप कर लिया, यस, एंड वो मेरे ख्याल से एक्सपीरियंस से आता है, या फिर कोई एक्सपीरियंस पर्सन है जिनसे हम सीख सकते हैं उसको, बिकॉज इट्स लाइक सिस्टम जब बन जाती है तो ये मैटर नहीं करता है कि आप किस लोकेशन को बिलोंग करते हो, आप yes, absolutely. ये हर जगह अप्लाई होता है, तो ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम आपने ये एरिया एंड प्रोडक्ट दोनों भी, अमित, प्रोडक्ट भी कोई भी हो, राइट, डजंट मैटर, आप फाइनेंशियल सेक्टर में हो, आप एजुकेशनल सेक्टर में हो, आप प्रोडक्ट सेक्टर में हो, आप कॉन्सेप्ट में हो, आप सर्विस में हो, कोई भी प्रोडक्ट हो या कोई भी सर्विसेस हो, डजंट मैटर इफ यू हैव अ सिस्टम, क्योंकि हम लोग का बॉडी का जो सिस्टम है हम लोग उसमें सब डालते हैं, जूस, खाना पीना, राइट, ओके, ऑल काइंड ऑफ जूसेस, ऑल काइंड ऑफ फूड्स, ऑल काइंड ऑफ फूड्स, बिकॉज बट सिस्टम इज गुड। सिमिलरली सिस्टम गिव्स यू दिस बेनिफिट, जस्ट अमित टोल्ड यू, जस्ट अमित क्लियर्ड, टेरिटरी कोई भी हो, दिल्ली हो, कोलकाता हो, पुणे हो, सिस्टम आपका जो सेल्स प्रोसेस है वो एकदम स्मूथ कर देता है। एब्सोल्युटली, यस अमित, फैंटास्टिक। सो द हर या 3 साल की जर्नी में आपने काफी कुछ अचीव किया, व्हाट अबाउट लाइक 3 साल के बाद फिर क्या हुआ, और वो कौन सा पॉइंट आया जहां पे सोचा कि ये जो मास्टरी आपने की ये अब लोगों तक भी पहुंचनी चाहिए, अब मुझे लोगों को और कॉर्पोरेट्स को भी हेल्प करनी है? श्योर, और एक चीज मैं जस्ट बताना भूल गया बिफोर दैट, और एक चीज है कि आपका जो सिस्टम होगा उसमें प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। आप जो अभी सेल्स में जाते हैं या किसी भी करियर में जाते हैं उसमें आपका जो प्रैक्टिस होगा वो एकदम परफेक्ट प्रैक्टिस होना चाहिए, सॉलिड प्रैक्टिस होना चाहिए, राइट? विराट कोहली इज वन ऑफ द टॉप बैट्समैन बिकॉज उसकी जो प्रैक्टिस का स्टैंडर्ड है वो यहाँ पे है, राइट? और एवरेज, जैसे जडेजा, राइट, एवरेज गाय, जडेजा प्लेज ऑल्सो, जडेजा का प्रैक्टिस यहाँ पे है तो विराट कोहली का प्रैक्टिस यहाँ पे है एट द टॉप, एंड दैट्स व्हाई विराट कोहली इज विराट कोहली। आपका प्रैक्टिस जितना सॉलिड हो, क्योंकि आपका जितना आप अच्छा प्रैक्टिस करोगे इवेंचुअली दैट बिकम्स योर कैरेक्टर, क्योंकि वो हैबिट में डेवलप होता है। आपका प्रैक्टिस जो वो है वो हैबिट में आता है, ठीक है? जैसे जस्ट एन एग्जाम्पल, आप निगेटिव प्रैक्टिस करोगे, कोई भी एक निगेटिव प्रैक्टिस हो, राइट, जैसे स्मोकिंग, राइट, तो पहले आप फ्रेंड के पास जाओगे, क्या ना, वन पफ, सेकेंड डे टू पफ, थर्ड डे थ्री पफ, नेक्स्ट डे फुल सिगरेट, नेक्स्ट डे फुल पैकेट, फिर वो हैबिट बन जाती है, फिर आपकी कैरेक्टर क्या होती है, चेन स्मोकर, डेस्टिनी नोवेयर। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, मॉर्निंग में जल्दी उठना, मॉर्निंग में जल्दी उठना, मॉर्निंग में जल्दी उठना, राइट, जिम करना, एक्सरसाइज करना, हैबिट बन जाती है। तो अगर आज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक्सरसाइज करते हैं, एक दिन अगर उन्होंने एक्सरसाइज नहीं किया तो उनको रेस्टलेस लगता है, राइट? राइट, क्योंकि उनका वो कैरेक्टर बन चुका है। सिमिलरली पॉजिटिव बनना है, प्रैक्टिस पॉजिटिव चाहिए, प्रैक्टिस बहुत सारा चाहिए। नेगेटिव बनना है, प्रैक्टिस उतना चाहिए, दोनों के लिए। ऑलराइट अमित, आपका क्वेश्चन था कि 3 साल के बाद,
ट्रेनिंग करने में अच्छा हूँ तो आई क्विट सेलिंग जॉब राइट इनफ ऑफ दैट राइट ओके नाउ इट्स टाइम टू बेसिकली ट्रेन अदर पीपल ओके हाउ दे कैन डू वेल राइट क्योंकि जो एजुकेशन है उसमें दूसरों को कुछ बांटना या शेयर करना एंड उनमें जो चेंजेस होते हैं पॉजिटिव चेंजेस और उसकी वजह से उनको जो रिजल्ट मिलता है राइट दैट मेड मी वेरी हैप्पी दैट गिव्स मी अ लॉट ऑफ सेटिस्फैक्शन क्योंकि जो मेरे टीम में 260 लोग थे उनको ट्रेन करना उनको जब भी रिजल्ट आता था जब भी वो लोग सेल्स करके आते थे फर्स्ट डे गए मैंने 18 दिन लिए जब भी मेरे टीम ने मुझे ज्वाइन किया दे यूज टू क्रैक अ सेल ऑन अ फर्स्ट डे वो फ्रेशर हो या एक्सपीरियंस गाय हो दे यू स्टार्टेड क्रैकिंग अ सेल ऑन अ फर्स्ट डे फर्स्ट हाफ या सेकेंड हाफ बट फर्स्ट डे वो लोग स्टार्ट करना है ये जो सेटिस्फेक्शन मिलता है वाओ फ्रेशर आ गया फर्स्ट डे पे वो क्रैक कर रहा है सेल विच इज नाइस एंड दैट्स वेयर आई थिंक आई स्टार्टेड ट्रेनिंग यू नो आई स्टार्टेड डूइंग आई स्टार्ट आई टुक अ री आई टुक अ डिसीजन आई शुड गेट इनटू ट्रेनिंग सो आई क्विट द ऑर्गेनाइजेशन एंड गॉट इनटू ट्रेनिंग लर्न हाउ डज ट्रेनिंग वर्क ट्रेनिंग प्रोफेशनल ट्रेनिंग कैसे होता है उसमें सिस्टम क्या होते हैं यू नो सिस्टम दैट वाज इंपॉर्टेंट यस अमित यस सो फर्स्ट आप हमें ये बताएं आज की डेट में अगर किसी नए इंसान को मे बी फ्रेशर हो सकता है या फिर वर्क एक्सपीरियंस है बट बिजनेस सेटअप का कोई एक्सपीरियंस नहीं है सो हाउ यू आर हेल्पिंग देम आप उनको कैसे हेल्प कर रहे हैं आई एम सॉरी अमित योर वॉइस क्रैक ओके या आज के डेट जो बिजनेस सेटअप कर रहे हैं या आज के डेट में कोई फ्रेशर है जिसके पास कुछ तो आइडिया है बट देन उसको कोई एक्सपीरियंस नहीं है ही इज कंप्लीटली फ्रेशर और कोई वर्किंग पर्सन इंडिविजुअल है तो मे बी चाहता है कि अपना एक नया सेटअप करना ऑनलाइन कुछ भी सो उसमें आप लोगों को कैसे मदद करते हैं और व्हाट टू से ऑन दैट अदर वन शुड गो और नॉट Yes, definitely. एक तो पहली बात तो ये है अगर कोई भी फ्रेशर है तो पहली बात तो मैं उनको और उनको बिजनेस में जाना है एनी फ्रेशर हु वांट टू गेट इनटू द बिजनेस ओके दे हैव टू लर्न सेल्स वन सेकंड खुद सेल्स करना खुद फील्ड पे जाना उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि जब आप खुद फील्ड पे हो खुद मार्केट में हो तो आपको पता चलेगा कि वो जो प्रोडक्ट है उसके क्या मायने हैं लोगों के लिए राइट राइट यस वो प्रोडक्ट के इम्पोर्टेंस कितने हैं फील्ड पे ओके सो उनके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि खुद सेल्स सीखना 6 महीने हो या 3 महीने हो यू नो एनी 6 मंथ्स 3 मंथ्स दे कैन गो ऑन द फील्ड एंड दे कैन लर्न बट जरूरी है कि दे शुड लर्न इट ओके गॉट दैट वन सेकेंड बिजनेस अगर सेटअप करना है तो देर आर 3 वेज वन ह्यूज सेटअप वेयर यू नीड रिक्वायर 100 करोड़ 300 करोड़ राइट तो आप अमेजोन ओपन कर सकते हो आप फ्लिपकार्ट ओपन कर सकते हो तो आप बायजूस ओपन कर सकते हो ठीक है उसके लिए जो इन्वेस्टमेंट है ये जो इन्वेस्टमेंट है ये करोड़ों की है तो ये फर्स्ट सेटअप है सेकेंड सेटअप जो है ये मिडल एट द मिडल एज मिडल टाइप जहां पे लाखों की इन्वेस्टमेंट होती है yes. ठीक है लाखों की इन्वेस्टमेंट होती है और एक ही टाइम पे आप 2 offices 2 branches 3 branches ओपन करते हो ठीक है थर्ड सेटअप है जो मेरा फेवरेट है ठीक है अ स्मॉल सेटअप स्मॉल सेटअप में इन्वेस्टमेंट जो है इन फ्यू लैक्स कुछ ही लाखों की इन्वेस्टमेंट है मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ माई नेटिव प्लेस इज रत्नागिरी yeah. Now, रत्नागिरी इज अ स्मॉल टाउन ठीक है वहां पे कोई ई कॉमर्स वगैरह नहीं है मतलब हाँ लोग ई कॉमर्स यूज करते हैं बट अमेजोन यूज करते हैं या फिर फ्लिपकार्ट यूज करते हैं लेकिन उनका जो डिलीवरी है वो घर पे नहीं होता okay. क्योंकि वहां पे बहुत सारे अंदर विलेजेस वगैरह है तो घर पे डिलीवरी नहीं होता मेन सिटी रत्नागिरी सिटी में एक उन्होंने डेपो बनाया है ऑफिस बनाया है
वहां पे वो डिलीवरी होता है, तो लोगों को आके वहां से पिकअप करना है अपना माल, ठीक है। और वहां पे कोई ई कॉमर्स का स्ट्रॉन्ग कॉन्सेप्ट नहीं है, तो आई एम कमिंग विथ रत्नागिरी बाजार डॉट कॉम, ओके। सो दिस इज द वेबसाइट इज अंडर कंस्ट्रक्शन राइट नाउ, आई एम एक्सपेक्टिंग आई शुड स्टार्ट दिस इन 2021, राइट, मिडल ऑफ 2021 आई एम एक्सपेक्टिंग टू स्टार्ट रत्नागिरी बाजार डॉट कॉम। बहुत छोटी इन्वेस्टमेंट है इसका, जो ई कॉमर्स का वेबसाइट बनाने के लिए इट रिक्वायर्स 2 लाख, बिकॉज ई कॉमर्स जब भी हम लोग सोचते हैं, ई कॉमर्स अमित, ई कॉमर्स जब भी हम लोग सोचते हैं तो हमें लगता है अमेजोन फ्लिपकार्ट जरूरी नहीं है, 25 प्रोडक्ट के साथ, 20 प्रोडक्ट के साथ भी आप ई कॉमर्स ओपन कर सकते हो, 10 प्रोडक्ट के साथ भी आप ई कॉमर्स ओपन करते हो, राइट। अगर 10 या 20 प्रोडक्ट के साथ आप ई कॉमर्स ओपन करते हो तो आपके इन्वेस्टमेंट 2 लाख है टू बिल्ड अ वेबसाइट, अ ब्यूटीफुल वेबसाइट, स्ट्रॉन्ग वेबसाइट, ओके। नाउ ये जो रत्नागिरी बाजार डॉट कॉम, ये जो ई कॉमर्स है, इसमें व्हाट आर माई सेलिंग इज राशन, राइस, गेहूं, राइट, जितने भी जो नेसेसरी फूड है घर में जो लगने वाले, वो मैं सेल कर रहा हूँ। कॉन्सेप्ट ये है कि ये मैं उनको घर पे डिलीवरी दूंगा, राइट। जो आई मीन सिटी लाइक मुंबई, यहाँ पे ये आम बात है, लेकिन प्लेस रत्नागिरी में अनकॉमन है, और ये वहां के लिए एक तरीके से रिवोल्यूशन होगा। मे बी आपको देख के बहुत सारे लोग फॉलो करेंगे आप। नहीं, मैं नहीं चाहता हूँ करे। लेट मी टेक ओवर दैट। ओके, सो इनिशियली द रत्नागिरी, सो 20 किलोमीटर के रेडियस में ये मैं ओपन करूंगा, फिर रत्नागिरी में और कुछ ब्रांचेस होंगी जहां से होम डिलीवरी होगा, राइट। सो ऑयल, शुगर, यू नो, चाय पत्ती, ये सारी चीजें जो, क्योंकि ये नेवर डाइंग इंडस्ट्री है। Yes, वो भी एक सोचना है। अच्छा, दूसरी चीज, रत्नागिरी में मैंने गोडाउन खरीदा है, एज इन रेंट पे लिया है, वो मुझे कॉस्ट रेंट, वो मुझे 400 स्क्वायर फीट, 500 स्क्वायर फीट का जो गोडाउन है उसका मुझे रेंट सिर्फ देना है 5,000। उनका रेंट सिर्फ 5,000। यस, वो एक इन्वेस्टमेंट हो गया, मंथली 5,000 मुझे देना है। अच्छा, दूसरी चीज, ये अभी संभालेगा कौन, यू नो, धंधा बिजनेस संभालेगा कौन रत्नागिरी में? तो आई कम फ्रॉम रत्नागिरी, तो मेरे जो कजिन्स है वो रत्नागिरी में, ओके, तो दे गोना हैंडल दिस बिजनेस, राइट। और मेरे कजिन्स बहुत सारे हैं, 12-13 कजिन्स है, एक पूरी क्रिकेट टीम है। क्या बात है, ठीक है। तो अपने ही लोग है, घर वाले जो ये बिजनेस वहां पे संभाल ऑपरेट करेंगे, एग्जीक्यूट करेंगे। कैश ऑन डिलीवरी रहेगा, नो क्रेडिट कार्ड, नो डेबिट कार्ड, बिकॉज वहां के लोगों को क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड की अभी तक इतनी समझ नहीं, आदत नहीं है। यस, सो कैश ऑन डिलीवरी रहेगा। तो अभी ये राशन पानी जो है हम लोग उनके घर पे पहुंचा रहे हैं, एंड दे आर लाइक वाओ, घर पे डिलीवरी आ रहा है। पहले उनको जाना था, गाड़ी नहीं था, एसटी नहीं था, पहले लोग चल के जा रहे थे, चल के लेके आ रहे थे, अभी बाइक्स है, ठीक है, बट फिर भी घर पे डिलीवरी आ रहा है। सो दे विल गेट अ फीलिंग लाइक अ मुंबई गाइस, सिटी लाइक। सो द फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एक मैसेज हर्ष से ले रहे हैं। सो हर्ष इज अ पर्सन, 2 लाख, 3-4 लाख का इन्वेस्टमेंट है मेरा इनिशियल लेवल पे, ऑलराइट, एंड देन एवरी आफ्टर 6 मंथ्स अनदर कपल ऑफ लाख्स, एंड देन आई हैव टू मेक श्योर आई शुड यू नो जस्ट गेन दैट ऑल बैक, राइट फ्रेंड्स। सो व्हाट आई वाज सेइंग इज, हर्ष इज अ पर्सन, ही इज प्रीचिंग द सेम थिंग व्हाट ही प्रैक्टिस ऑन अ डे टू डे बेसिस। यस, देख पा रहे हैं, उन्होंने जो दूसरों के लिए काम किया, अपने आप को एक एंटरप्रेन्योर के रूप में कन्वर्ट कर लिया है, और आने वाले दिनों में फ्री, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके हैं, प्लेस मैटर नहीं करता है, आप कहीं पर भी हो, बिजनेस वहां हो सकता है। सेकंड थिंग, हर्ष, जैसा कि आपने बताया, आप लोगों को हेल्प कर रहे हैं, आपकी अपनी एक ट्रेनिंग कंपनी भी है, दैट इज कॉल्ड ICTD। सेम टाइम आप अपकमिंग ऑथर्स हैं बुक्स के, सो प्लीज, आपका ICTD के द्वारा आपके क्या कुछ सर्विसेज हैं, कैसे लोगों के आप मदद कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स एज वेल एज कॉर्पोरेट्स के, एट द सेम टाइम आपका जो बुक्स है वो किस पर है, उसके बारे में भी हमें बताएं। सो आई ऑलवेज वर्क विद द टीम, मैंने हमेशा टीम में, ऑर्गेनाइजेशन में काम करना पसंद किया है। मैं अकेला कभी काम नहीं कर पा रहा हूँ, या कभी नहीं किया, बिकॉज वो मेरा, मुझे अकेले आगे बढ़ना ये मेरा कभी माइंड में था ही नहीं। इसीलिए मैंने भी मेरे प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन में मैंने सबसे फास्ट 260 लोगों की टीम बनाई, बिकॉज आई लव वर्किंग इन अ टीम,
और लोगों का बेनिफिट करना, ये मुझे कहीं पे पसंद आने लगा बचपन से ही, ठीक है। सेल्स में घुसा तो और ज्यादा पसंद आने लगा। तो अभी भी मैं इंडिविजुअल ट्रेनर करके काम करूं तो ये मुझे थोड़ा सा मजा नहीं आ रहा था। तो आई फॉर्म द ऑर्गेनाइजेशन इंडियन कंपनी ऑफ ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, दैट इज ICTD। ऑन सोशल मीडिया इट इज ICTD इंडिया, #ICTD इंडिया। ऑलराइट, ओके। सो ट्रेनिंग कंपनी वेयर आई यू नो कोलैबोरेट विद कपल ऑफ ट्रेनर्स, ओके, जहां पे उनका स्पेशलाइजेशन हो। तो पहली चीज, ये ट्रेनिंग कंपनी का एक ये है, मोटो है कि कोई भी ट्रेनिंग डिलीवरी नहीं करेगा, ओनली स्पेशलाइज्ड ट्रेनर स्पेशलाइज्ड टॉपिक पे ही ट्रेनिंग डिलीवरी करते हैं। मैं कोई भी ट्रेनिंग डिलीवरी नहीं करता, आई ओनली डिलीवर सेल्स एंड लीडरशिप, दैट्स इट। राइट, ये ट्रेनिंग में डिलीवरी करता हूँ। अमित इज स्पेशलाइज्ड इन फाइनेंस, ऑलराइट, एनीथिंग टू डू विद वेल्थ मैनेजमेंट एंड ऑल दैट। सो दैट्स माय फोर्टे, सो दैट्स वेयर आई, सो कोलैबोरेटिंग विद ट्रेनर, दोनों के लिए बेनिफिट है। ट्रेनर को मैं रेस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा हूँ कि तू सिर्फ मेरे ही और मेरे ही कंपनी के साथ काम करेगा। वन सेकेंड, मुझे ट्रेनर को पर मंथ 60-70 हज़ार 1 लाख देना नहीं है, करना है। यस, ऑलराइट, यू नीड टू बी वेरी स्मार्ट व्हेन यू फॉर्म द कंपनी, ठीक है। एंड आपकी कंपनी में मतलब ये सारी फ्लेक्सिबिलिटी आपको मिल जाती है, तो यू कैन फाइंड आउट द फ्लेक्सिबिलिटी इन योर कंपनी कि सामने वाला जो है हमारा एम्प्लॉय या हमारे साथ जो काम कर रहे हैं या कोलैबोरेट जिनके साथ कर रहे हैं उनको भी फ्लेक्सिबिलिटी दो और खुद को भी फ्लेक्सिबिलिटी मिले। ऑलराइट, तो ऐसे स्पेशलाइज्ड ट्रेनर के साथ मैंने कोलैबोरेशन किया है, सप्लाई चेन मैनेजमेंट, परचेस एंड नेगोशिएशन, समबडी स्पेशलाइज इन दैट, प्रोफेशनल एथिक्स, समबडी स्पेशलाइज इन दैट। ऑलराइट, अमित इज माय वन ऑफ द बेस्ट कोलैबोरेशन, ओके। एंड आई एम रनिंग दिस कंपनी फ्रॉम लास्ट फ्रॉम 2017। पहले 2 साल मैं आपको बता रहा हूँ, पहले 2 साल, 1.5 से 2 साल कंप्लीटली स्ट्रगल, ठीक है। कोई ट्रेनिंग, एक या दो ट्रेनिंग ऑर्डर, राइट, तो उनको क्योंकि और यहाँ पे फॉलोअप्स बहुत ज्यादा होता है, हाई लेवल पे होता है, तो वो समझना। लेकिन यहाँ पे भी मैंने एटीट्यूड गिव अप नहीं किया, बिकॉज ये मेरा पैशन है, आई लव ट्रेनिंग पीपल, ठीक है, एजुकेटिंग पीपल, सो आई डिडंट गिव अप। एंड नाउ we are doing well, so we have already as an organization we already delivered to Airtel, Vodafone, optical industries, retail industries, fashion industries like Pantaloon and all that, so now it's going good. So has aaj ke date mein aapke sath kitne trainer empaneled hain? Wow, it's about 35 plus. So all over India अभी भी स्कोप है कि और ट्रेनर को आप? यस यस यस, प्लीज वेलकम, प्लीज वेलकम। इफ यू हैव एनी स्पेशलाइजेशन, इफ यू गॉट एनी स्पेशलाइजेशन, यू आर वेलकम ऑन द बोर्ड, यू कैन कोलैबोरेट विद अस। वी आर नाउ इट इज इट्स ऑनलाइन, यू नो वर्ल्ड, डिजिटल वर्ल्ड इज गोइंग ऑन, तो और भी आसान हो गया है। जैसे हम लोग अभी बात कर रहे हैं, ठीक है, पहले यही बात एक क्लासरूम में होती थी, पहले यही बात सामने सामने होती थी, अभी अमित इज एट हिज प्लेस, आई एम एट माई प्लेस, and you guys are at your place and you are enjoying this talk. So yes, welcome all the trainers, if you have any specialization. Yes, आपने डिजिटल की बात करी और डिजिटल युग में हम जी रहे हैं और ये हमें लाइफ को बहुत ही इजी कर दिया है, that's how we are connecting. हम एक दूसरे के साथ तो बात ही कर रहे हैं, आई डोंट नो 100 ऑफ पीपल और 1000 ऑफ पीपल इस वीडियो को, इस टॉक शो को आने वाले दिनों में देखने वाले हैं, राइट? Yes. इस डिजिटल युग में ट्रेनिंग का या बिजनेस सेटअप का, आप खुद एक एंटरप्रेन्योर हैं, अपने आप या दूसरों के लिए, अब आप अपने लिए लोगों को प्रूव कर रहे हैं, लोगों को इंस्पायर कर रहे हैं, अगर कोई इंसान डिजिटली अपना बिजनेस को सेटअप करना चाहे, सो व्हाट आर द वेज एंड हाउ कैन यू हेल्प देम? मैं इसीलिए हंस रहा हूँ बिकॉज आज यू नो आई एम टॉकिंग टू लॉट ऑफ यंगस्टर्स। मेरा डेफिनेशन यंगस्टर्स का डेफिनेशन ये है कि जो यंगस्टर्स कॉलेज में है, राइट, वन, ऑलराइट, कॉलेज में है, उनके पास कुछ ना कुछ स्पेशलिटी है, दे हैव अ स्पेशलिटी टू मेक अ चॉकलेट्स, दे हैव अ स्पेशलिटी टू मेक अ कंदिल, दिवाली कंदिल, उनकी स्पेशलिटी कुछ ना कुछ क्राफ्ट बनाना है। ऐसे लोगों से आज मैं बात कर रहा हूँ एंड दे आर लाइक, हर्ष की हम लोग फ्री में मार्केटिंग कैसे करें? ऑलराइट, आई वाज लाइक, बेस्ट वे टू, ओके, आपका, आपके लिए आपका कोई, यू डोंट रिक्वायर एनी दुकान, आपको आज डिजिटल एज में, टू बी वेरी ऑनेस्ट, आप अगर कोई भी
जगह रेंट पे ले रहे हो, डोंट गो फॉर दैट, यस राइट। आज आपकी जगह आपके लैपटॉप में है, आपके मोबाइल फोन पे है, जिसके लिए आपको कोई रेंट देना नहीं है। राइट, ये कॉन्सेप्ट मैं थोड़ा 3-4 मिनट एक्स्ट्रा लूंगा बताने के लिए, बट आई वॉन्ट यू गाइज टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट। बहुत ही ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो ये जितने भी कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, मैं उनसे बात कर रहा हूँ। कोई खुद का चॉकलेट शॉप खोल रहा है दुकान ऑनलाइन, कोई कुछ खोल रहा है ऑनलाइन, टी शर्ट बेच रहा है कोई ऑनलाइन। एंड ये जो यंगस्टर्स है, आई एम वेरी हैप्पी कि आज के डेट में कॉलेज के टाइम पे वो लोग खुद सेल कर रहे हैं। सो ट्रू, इट्स रियली रियली बिग फॉर इंडिया, फॉर मुंबई, कि ये लोग ऑनलाइन का पूरे पूर फायदा उठा रहे हैं, ठीक है। तो उनको मैं गाइड कर रहा हूँ कि ऑनलाइन फ्री में, फेसबुक पे फ्री में आप अपने प्रोडक्ट कैसे एक्सपोज कर सकते हो, कैसे लोगों तक दे सकते हो, नॉट ओनली इन मुंबई बट ऑल ओवर इंडिया, ओके। ऑल्सो फेसबुक गिव्स यू पेड मार्केटिंग ऑप्शन, आप पे करो और आप जितना चाहे लोगों से, यू नो, लोगों तक आप पहुंच सकते हो, पहुंच सकते हो, पहुंच एंड सकते नॉट हो नेसेसरली आप मुंबई में हो तो सिर्फ मुंबई के लोगों तक रीच करना है, कहीं पे भी हो आप। आप अपना बिजनेस को ग्रो कर लिए हैं तो अक्रॉस इंडिया, अक्रॉस वर्ल्ड आपका प्रोडक्ट पहुंच यस सकता है, आप लोगों तक पहुंच सकते यस हैं। सिर्फ आपको क्या चाहिए, इंटरनेट कनेक्शन चाहिए, दैट्स इट। तो आपका डेटा हो या आपका वाईफाई हो, यस, राइट। मैं पूछ रहा था इसमें अगर सी कोई फ्रेशर है। अमित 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 जस्ट अ सेकंड, सॉरी टू इंटरप्ट। एक चीज और मैं ऐड अप करना चाहता हूँ, ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जहां पे आप अपना प्रोडक्ट रजिस्टर्ड कर सकते हो। मतलब ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपनी दुकान ओपन कर सकते हो, राइट। खुद की दुकान ओपन कर सकते हो, शॉपिफाई करके एक प्लेटफॉर्म है, आई फॉरगॉट वन ऑफ द नेम, दे दिस गाइज आर इन ऑरेंज कलर लोगो, आई फॉरगॉट द नेम, इट्स ब्यूटीफुल। बहुत सारे गांव के लोग ये प्लेटफॉर्म पे है, एटसी, एटसी, ई टी एस वाई, ई कैपिटल टी एस वाई, एटसी। यहाँ पे ओनली ऑन ओनली हैंडमेड प्रोडक्ट्स बिकते हैं। आप अपनी दुकान, ये एटसी करके एक प्लेटफॉर्म है, वहां पे आप ओपन कर सकते हो हैंडमेड प्रोडक्ट्स। आप किसी भी जगह से, गांव से, किसी भी जगह से बेच सकते हो। केरला के, राजस्थान के बहुत सारे लोग ये प्लेटफॉर्म पे हैं, बहुत सारी लेडीज ये प्लेटफॉर्म पे है जो अपना हैंडमेड प्रोडक्ट्स यहाँ पे बेच के पैसा कमा रहे हैं, डूइंग नथिंग। So this is possible because of digital media, yes. digital world you can say. Yes. प्लेटफॉर्म में ये पॉसिबिलिटीज है। मेरा क्वेश्चन ये था कि अगर किसी इंसान को अपना नया एस्टेब्लिशमेंट करना है बट ही इज लाइक उसको कुछ भी नॉलेज नहीं है कैसे है, क्या करना है, वहां पे आप उनको कैसे मदद कर सकते हैं? ओके, वेरी इंपॉर्टेंट वन थिंग, ओके, मेकअप योर माइंड, माइंडसेट रेडी करो कि मुझे कुछ नया नया करना ही है। आइडिया नहीं है, दैट्स ओके, दैट्स ऑलराइट इफ यू डोंट हैव आइडिया, ठीक है। बट माइंडसेट रखना है कि आई वांट टू डू समथिंग न्यू, वन। सेकंड, अगर आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हो और आप सोच रहे हो कि मैं जॉब छोड़ के कुछ नया करूं, तो पहली बात और वेरी इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, आपका अगले 6 महीने का घर चलने का बैकअप होना चाहिए, ठीक है। मैं ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बात कर रहा हूँ, मेरे सराउंडिंग में जितने भी लोग मुझे मिल रहे हैं उनके एक्सपीरियंस लेके मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आप जॉब कर रहे हो, अगले 6 महीने का बैकअप होना चाहिए जिससे आपका घर चले, अगले 1 साल का बैकअप होना चाहिए जिसके आपका घर चले, वन। सेकेंड, आपका इन्वेस्टमेंट कितना हो वो आपको आपके बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो कौन सा बिजनेस करना है, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसमें आप माहिर हो। पहले फाइंड आउट करो कि आप किसमें माहिर हो। अगर आप खुद को नहीं समझ में आ रहे हो, आप खुद को नहीं समझ पा रहे हो, आप किसी ट्रेनर से मिलिए, किसी काउंसलर से मिलिए, ठीक है, उनसे पता कीजिए कि आप में क्या है, आप में ऐसी कौन सी क्वालिटी है, राइट, जो दैट विल हेल्प यू टू डू वेल। अमित ऑल्सो हेल्प्स लॉट ऑफ पीपल टू फाइंड आउट ऑल दैट, यस अमित, यस, थ्रू पर्सनल काउंसलिंग। आई नो अमित्स वाइफ ऑल्सो इज इन्वॉल्व्ड इन इट, ओके, सो यू कैन टेक देयर हेल्प ऑल्सो। सो यस, सो पहली बात आइडेंटिफाई करो आपको किस में अच्छा है, क्योंकि बिजनेस इसी में करते हैं जिसमें आपको खुशी मिलती है। बिजनेस ऐसे प्रोडक्ट का करो जिसमें आपको खुशी मिलती है, रात को नींद आ सके, यस, राइट। लोगों को चीटिंग करके, लोगों को फंसा के आप बिजनेस करोगे, आप अच्छा करोगे, बट कहीं ना कहीं आगे जाके इट विल नॉट गिव यू सेटिस्फैक्शन, कहीं ना कहीं वो गिल्ट रहेगा, और वो गिल्ट नहीं वाला है,
एग्जैक्टली वो शॉर्ट टर्म गेम में भी दे सकती है, एग्जैक्टली बट एंड ऑफ द डे आपकी नींद उड़े रहेगी और नहीं, नींद उड़ना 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 तो इट्स डिफरेंट थिंग, बट कहीं ना कहीं वो आपको आगे जाके ब्लॉक करेगा, करेक्ट राइट, मेंटली ब्लॉक करेगा, ठीक है, जो कंप्लीटली आप आगे कुछ नहीं सोच सकते. एनीवेज, सो कमिंग टू द पॉइंट, सो माइंडसेट रेडी करो, वन. सेकंड, आपने यू नो, अगर आप जॉब कर रहे हो, जॉब छोड़ना चाहते हो, तो बैकअप रेडी होना चाहिए अगले 6 महीने से 1 साल का. अगर आप जॉब नहीं कर रहे हो और डायरेक्ट बिजनेस खोलना चाहते हो, तो बहुत सारा चीज एक्सप्लोर करो. आज इंटरनेट की वजह से, ऑलराइट, इंटरनेट की वजह से देयर आर लॉट ऑफ बेनिफिट, वी कैन टेक इट, ओके. बेनिफिट हम लोग ले सकते हैं जहाँ पे यूट्यूब है, जहाँ पे गूगल है, जहाँ पे आप फाइंड आउट कर सकते हो कि आप कौन सा बिजनेस कर सकते हो, आपको क्या करना है. आप जो बिजनेस करना चाहते हो, यूट्यूब पे आप जाके देखिए, सीखिए कि वो बिजनेस में क्या है क्या नहीं है. तो यूट्यूब इज वन ऑफ द ब्यूटिफुल प्लेटफॉर्म टू लर्न विदाउट गोइंग एनीवेयर एल्स, राइट. सो बॉटम लाइन, और एक ही वर्ड में मैं बताऊंगा आपको क्या करना है, एक्सप्लोर. फैंटास्टिक एक्सप्लोर करो, जितना ज्यादा आप एक्सप्लोर करोगे कि आप कौन सा बिजनेस करना चाहते हो, जितना ज्यादा एक्सप्लोर करोगे उतना बेटर रहेगा. जितना ज्यादा सीखोगे, होमवर्क करोगे, अनदर वर्ड एक्सप्लोर, अनदर वर्ड होमवर्क. होमवर्क करो, जितना आप होमवर्क अच्छा करोगे उतना आगे बेटर जाओगे. अमित, कैन आई शेयर वन मोर थिंग? आई रिसीव अ कॉल फ्रॉम पुणे. दिस गर्ल, लेडी नेम इज रेणु, ऑलराइट, ओके, रेणु शर्मा. I received a call from Pune and she's like, Harsh, I wanted to open up a business on e-commerce. I have a different idea. E-commerce पे उनको कुछ business open करना है with different product, very nice product, okay? तो but उनको e-commerce के बारे में कुछ पता नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, alright? But she wanted to open up a business. So पहले मैंने उनको guide नहीं किया, पहले मैंने उनको बोला go to YouTube कि e-commerce कैसे करना है, क्या करना है. आप पहले खुद का explore करो, खुद explore करो, then I can guide you. आपको जीरो नॉलेज है, डजंट मेक सेंस, हम लोग एक ही पेज पे नहीं बात कर पाएंगे. तो आप पहले खुद एक्सप्लोर करो, फिर सोचो कि आपको ये करना है कि नहीं, देन कम टू मी. ऑलराइट, आई डोंट वांट टू चार्ज हर, मुझे उनको चार्ज नहीं करना था अननेसेसरी 20,000 टू 1 लाख, व्हाटएवर, ऑलराइट, जस्ट बाय गिविंग अ गाइडेंस, ठीक है. तो मैंने उनको कहा कि पहले एक्सप्लोर करो, आपका होमवर्क करके आओ, तो मैं कुछ बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा. जो मैं समझ पा रहा हूँ, हर्ष करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, अगर कोई भी फर्स्ट ऑफ ऑल इंटरेस्टेड है अपना बिजनेस, खुद का बिजनेस सेटअप करने का, डिजिटल प्लेटफॉर्म में काम करने का, सो पहला अपना ग्राउंड वर्क फर्स्ट लेवल पे तैयार कर ले, क्लियर माइंडसेट कर ले, एंड उसके बाद चाहे तो वो आपसे कनेक्ट कर सकते हैं, आप उनको हेल्प करने कर पाएंगे, राइट? Not as in me, as in you can go to anywhere, you can speak to anyone. The only one, you get your ground level clear, get your homework done. Yes. So the हर्ष, हम लोग ऑलमोस्ट अपने आज के प्रोग्राम के इंड पे पहुंच चुके हैं, बट जाने से पहले एक लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूंगा. सो कुछ एक इंडिविजुअल सेल्स पर्सन अपने आप को किस तरीके से अपग्रेड करे कि कल को ऑर्गेनाइजेशन के रूप में अपने आप को कन्वर्ट कर. Well done. Okay. दो तरीके के सेल्समैन होते हैं. वन, एक इंडिविजुअल सेल्स करते ही जा रहा है, करते ही जा रहा है. आज भी मेरे नॉलेज में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एज ऑफ 45, एज ऑफ 50 अभी भी फील्ड पे है, अकेले है और सिर्फ सेल्स करते जा रहे हैं, ठीक है. तो पहली बात तो चीज, अगर आपको अपग्रेड करना है या ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे जाना है, यू नीड टू हैव एंटरप्रेन्योर मेंटालिटी, ऑलराइट, बिजनेस मेंटालिटी यू नीड टू क्रिएट. थैंक गॉड और थैंक टू माई सेल्फ कि मेरी बचपन से ही ऐसी मेंटालिटी मैंने बनाई है कि जहाँ पे मुझे इंडिविजुअल सेल्स नहीं, मुझे ऑर्गेनाइजेशन डेवलप करना है, ऑलराइट. मुझे, मैंने जब फर्स्ट टाइम ये मेरा प्रीवियस कंपनी ज्वाइन किया था, मेरा फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशन मैंने ज्वाइन किया था, वो ऑर्गेनाइजेशन में पहला सक्सेस पाने के बाद मैंने ये डिसाइड किया था कि मेरी ऑल ओवर इंडिया में ऑफिस होंगी. आई यूज टू हैव ऑफिस इन 6 सिटीज ऑफ इंडिया विद 260 पीपल, मोर देन दैट. फैंटास्टिक, क्या बात. टुडे आल्सो आई वांटेड टू हैव माय ओन ऑर्गेनाइजेशन, आई वांटेड टू हैव माय ओन कंपनी, नॉट ओनली टू बट आई वांटेड टू हैव 10 कंपनीज, ऑलराइट. वन कंपनी आई ऑलरेडी हैव. I am on the way to go to my second company, right? Yes, okay. Yes. And then, you know, for the, and आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है? Fantastic. Yeah. So, एक ही word है, entrepreneur, दो word है, entrepreneurs mentality. तो आपको individual sales से organization sales पे जाना है. See, simple है. क्यों? ये मेरा click कैसे क्यों हुआ? मैं आपको बता देता हूँ. मैं अकेला sales करूँगा. For example, अकेला sales करूँगा तो मैं company को 1 लाख दे रहा हूँ. So true. Okay.
लेकिन मैं मेरी जो क्वालिटी है, मैं 10 लोगों को ट्रेन कर रहा हूँ. ये क्लिक कैसे हुआ मैं बता रहा हूँ. 10 लोगों को ट्रेन कर रहा हूँ, 10 लोगों को मैं ट्रेन कर रहा हूँ, तो मेरे जितने ही वो परफेक्ट नहीं बनेंगे. वेरी ट्रू. तो मैं अगर कंपनी को 1 लाख दे रहा हूँ तो वो लोग कंपनी को 80,000 ला के देंगे. राइट. 1 लाख तो लाके नहीं देंगे, पूरा का पूरा 100% हर्ष बनेंगे नहीं. ठीक है, तो दे विल गिव अबाउट 80,000 टू कंपनी. तो 80,000 इनटू 10, आई एम गिविंग दैट मच टू कंपनी. तो जहां पे इंडिविजुअल सेल्स गाय गिव्स 1 लाख, अगर मैं 10 लोगों को ये सिखाता हूँ तो 10 लोग 8 लाख लाके देंगे. वेरी ट्रू. एंड कंपनी कैन गिव मी कमीशन ऑन दैट मोर. राइट राइट. क्लिक हुआ मुझे. तो अगर मैं अकेला एंड अकेला सेल्स करते रहूंगा तो मुझे फील्ड पे जाना है हमेशा हमेशा, मेंटालिटी बिजी रहना है. मैं मेरे पर्सनल चीजों का भी पर्सनल चीजों को भी टाइम नहीं दे पाऊंगा, इंजॉय नहीं कर पाऊंगा, फ्रीडम नहीं कर पाऊंगा, पिकनिक नहीं जा पाऊंगा. आई ऑलरेडी ट्रेवल टू मोर देन 5 countries. ओके, आई हैड अ ग्रेट फन. आई बीन टू ऑस्ट्रेलिया, आई वाज ऑन द फील्ड इन ऑस्ट्रेलिया, आई वाज ऑन द फील्ड इन लंदन, आई वाज सेलिंग अ प्रोडक्ट इन लंदन, आई वाज सेलिंग अ प्रोडक्ट इन ऑस्ट्रेलिया विद ऑप्टस and lot of things. So have an entrepreneur mentality. एक अकेले करोगे तो 2 लाख कमाओगे, 10 लोगों को सिखाओगे, 10 लोग आपके लिए करेंगे तो 20 लाख कमाओगे. Fantastic, fantastic, Harsh. Quite inspiring. Yep. So the friends, ये बहुत ही जबरदस्त बात हर्ष ने कही है कि अगर आप बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, आप एंटरप्रेन्योर हैं, इंडिविजुअल सेल्स से सेल्स ऑर्गेनाइजेशन बनना चाहते हैं, तो पहली बात आपको मेंटल लेवल में काम करनी पड़ेगी, आपको अपने ऊपर काम करना पड़ेगा. आई एम श्योर आप अपने फील्ड में एक्सपर्ट हैं, आपको मालूम है आपका अपने काम को कैसे बेहतर तरीके से करना है, लेकिन आप अकेले हैं, आपके पास 24 घंटे का ही टाइम है, आपके पास एक ही दिन है. राइट. सो आप 24 घंटा भी काम करोगे, आपके 2 हाथ हैं, 1 माइंड है, आप लिमिटेड प्रोडक्शन ही दे पाओगे. लेकिन अगर आप अपने काम को जस्ट डाउनलोड कर देते हो, कॉपी कर देते हो और आपके काम को लोग सीख जाते हैं, तो आपके ही बिजनेस में वो मल्टीप्लाई होता है. राइट. इस बात को समझने की जरूरत है, इस बात को लोग समझ नहीं पाते हैं और अपने आप को एक एक दायरे में बांध के रख जाते हैं, जिसके चलते ग्रोथ उनकी रुक जाती है. तो ये बहुत ही जबरदस्त लेसन था हर्ष. हर्ष, हम ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं, इट्स ऑल 10:48. जाते जाते कोई एक फाइनल फॉर्मूला या सक्सेस ट्रिक हमारे व्यूअर्स के लिए, तो इट वुड बी ग्रेट. कोई ज्ञान नहीं, इट्स वेरी सिंपल टुडे. गेट इनटू द बिजनेस, गेट इनटू द एंटरप्रेन्योरशिप, खुद का बिजनेस रन कीजिए. अगर आप जॉब भी कर रहे हैं तो भी अभी से स्टार्ट कीजिए छोटा मोटा बिजनेस, आगे जाके वो बड़ा हो. आज मैं रत्नागिरीबाजार.com चालू कर रहा हूँ, 5 साल के बाद शायद वो ऑल ओवर इंडिया हो. Alright, 10 साल के बाद इज गोइंग टू बी ह्यूज ई-कॉमर्स. बट उसकी स्टार्ट अभी से करना बहुत इंपॉर्टेंट है. क्या मैं अमेजोन बन पाऊंगा, क्या मैं फ्लिपकार्ट बन पाऊंगा, ये बात की बात है. लेकिन चालू करना, छोटे लेवल पे चालू करना, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. टेक अ फर्स्ट स्टेप. यस, दैट इज इंपॉर्टेंट. सो टेकिंग अ स्टेप इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स. आप क्या करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, अगर आपके हेड पे है लेकिन आप उसको एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हैं, कोई मतलब नहीं है. एग्जीक्यूशन का मतलब है टेकिंग ए सिंपल फर्स्ट स्टेप. अगर ये आप ले लेते हैं तो आने वाले दिनों में सेकंड स्टेप भी होगा, थर्ड भी होगा, 10th भी होगा, 100 steps भी होगा. लेकिन आपने पहली स्टेप अगर नहीं ली तो आप एक्चुअली अपने आप को ब्लॉक करके रखे हुए. सो फ्रेंड्स, इट वॉज ए ग्रेट टॉक विथ हर्ष. Harsh, thank you so much for taking out your valuable time for the show. And yes, really, we enjoyed your company, your talk. Thank you. Thank you so much. Pleasure, Amit. Thanks a lot. It was my great pleasure. It was my great, I had a great time educating you all, guys. And thanks, Amit, for the opportunity. Keep doing well, Amit. Good luck. And see you around. Thank you. Thank you, Harsh. Cheers, नमस्कार. हम लोग अगले दिन फिर अगले सेशन में, अगले एपिसोड में एक और एस्पायर टू इंस्पायर स्टोरी के साथ मिलेंगे. एंड डेफिनेटली आप लोगों का प्यार ऐसे ही हमें मिलता रहेगा, सो दैट हम और ज्यादा लोगों तक पहुंच सके, उनको इंस्पायर कर सके. थैंक यू सो मच. Have a lovely day, guys. Thank you, Amit. Thank you.